रोज़ सुबह दूध या फिर चाय के साथ अगर आप एक पीस खा लेते हैं तो थकान, कमज़ोरी, खून की कमी, यहाँ तक कि जोड़ों का दर्द, कमर का दर्द या फिर आपके घर में बड़े बुज़ुर्ग हैं तो सर्दी के मौसम में उन्हें भी बनाकर दे सकते हैं। इसे रोज़ सुबह सर्दी के मौसम में चाय या फिर दूध के साथ खाने से थकान, कमज़ोरी दूर होगी और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। बच्चे बड़े सभी ले सकते हैं। सुबह अगर आप इसे चाय या दूध के साथ लेते हैं तो काफ़ी टाइम तक भूख नहीं लगती है। बहुत ही हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे बनाकर आप 15-20 दिनों के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए वीडियो देखना शुरू करते हैं। अगर आपको आज का वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए 1 किलो मैंने अलसी यानी फ्लैक्स सीड लिया है। अच्छे से इसको साफ़ करके मैंने धूप में इसको सुखा लिया है। और यहाँ पे मैंने 150 ग्राम बारीक कटे हुए बादाम, 150 ग्राम मैंने बारीक काट कर काजू ले लिए हैं। सबसे पहले हम अलसी को भूनेंगे तो हमें मोटे तले की कढ़ाई लेनी है और हम इसे 2 बार में भूनेंगे। स्लो फ्लेम पर हम 5 मिनट तक अलसी को लगातार चलाते हुए भूनेंगे। जब अलसी भूनती है तो इसमें चटकने की आवाज़ आती है और इसका थोड़ा थोड़ा कलर चेंज होने लगता है। फिर हम इसे निकाल लेंगे और यहाँ पर मैंने दोनों बैच भून कर रख लिए हैं और आप इसे खाकर भी देख सकते हैं। आपको उसके टेस्ट में फ़र्क आ जाएगा जब भुन जाएगी। तो हल्की सी जब ये गुनगुनी रहे तभी आपको इसे मिक्सी में डालकर इस तरीके से इसका पाउडर बना के तैयार कर लेना है। थोड़ा सा बारीक या फिर मोटा अपने हिसाब से इसका पाउडर बना सकते हैं। तो अलसी का पाउडर सारा बनाकर मैंने इसे तैयार कर लिया है। अब उसी कढ़ाई में हम 2 टेबलस्पून डाल देते हैं देसी घी। अभी यहाँ पे हम ड्राई फ्रूट को भून लेंगे। ड्राई फ्रूट आप अपनी चॉइस के कोई भी इसमें ऐड कर सकते हैं। 1 से 1.5 मिनट तक हम बारीक कटे हुए बादाम को भून लेंगे। बादाम और काजू अगर आप भून कर डालते हैं तो काफ़ी टाइम तक ये रेसिपी ऐसे ही रहती है, ख़राब भी नहीं होती है। साथ ही भून कर देसी घी में लेने से ना इसमें काफ़ी क्रंच आ जाता है। तो थोड़ा सा मैं देसी घी और डाल दूँगी। अब यहाँ पे हम बारीक कटे हुए काजू भून लेंगे। काजू को ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, आधा से 1 मिनट में ही आप एकदम सिम गैस पर इसको भून लें। हल्का सा जैसे ही गुलाबी हो जाए तो हम इसको निकाल लेंगे, नहीं तो इसका बहुत ज़्यादा कलर डार्क हो जाता है। अब इसमें खरबूजे के बीज यानी मगज़ डाल देंगे। इसको भी काजू के साथ भून लेंगे। इसको भून कर लेने से ना काफ़ी क्रिस्पी हो जाते हैं। तो दोनों चीज़ें भून कर मैंने निकाल ली हैं। अब वापस से मैंने कढ़ाई में 1 किलो देसी घी को डाल दिया है। घी यहाँ पर मेल्ट कर लिया है और इसको मैंने गरम कर लिया है। गरम गरम घी में यहाँ पर छान कर मैं 1 किलो गेहूं का आटा डाल दूँगी। गेहूं का आटा वही लेना है जिसकी हम नॉर्मल घर पर रोटियां बनाते हैं। तो 1 किलो से थोड़ा सा मैंने ज़्यादा इसमें गेहूं का आटा डाल दिया है। तो ये 1.25 किलो गेहूं का आटा मैंने इसमें डाल दिया है। 2 से 3 बार में करके इस तरीके से डाल दिया है। तो 1 किलो से थोड़ा सा घी इसमें मैंने ज़्यादा इस्तेमाल किया है। अब लगातार चलाते हुए हमें आटे को भूनना है, चलाना बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। इस आटे को भूनने में हमें 45 से 50 मिनट का टाइम लगेगा, क्योंकि हमें पेशेंस रख के आटे को भूनना है। एकदम हाई फ्लेम नहीं करना है, नहीं तो आटा जल जाएगा। जब आटा भुन जाएगा तो ये थोड़ा थोड़ा सा लूज़ होता जाएगा और ये घी को छोड़ देगा। उसके बाद जब ये अच्छे से भुन जाएगा, इसका कलर देख सकते हैं एकदम बादामी सा हो जाएगा। और इसने काफ़ी सारा जब घी छोड़ देना है तो आप समझ लेना कि जो हमारा आटा है वो भुन के तैयार हो गया है। उसके बाद यहाँ पर हम अलसी का पाउडर डाल देंगे और अलसी के पाउडर को भी आटे के साथ हम घी में 2 से 3 मिनट तक ऐसे लगातार चलाते हुए भून लेंगे। पहले हम अच्छे से आटे में अलसी के पाउडर को मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसे 2 से 3 मिनट तक भून लेंगे, क्योंकि अलसी को हमने पहले से भून रखा है, भून कर इसका पाउडर बनाया है। लेकिन थोड़ी देर के लिए 3 से 4 मिनट के लिए हम इसे गेहूँ के आटे के साथ भून लेंगे। लगातार चलाते हुए 3 से 4 मिनट तक मैंने इसको देखिए ऐसे भून लिया है। तो अभी हम गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए हम एक बर्तन में डाल देंगे। आप जिस बारात में आपको सारी चीज़ें मिक्स करनी है वो थोड़ा बड़ा बर्तन आपको लेना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि बड़ी सी मैंने परात ली है, उसमें ये सारा मिक्सचर मैंने डाल दिया है। वापस से हम 250 से 300 ग्राम देसी घी डाल देंगे। अब इसमें मैं 1.25 किलो गुड़ डालूँगी। गुड़ आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, आपको कितना मीठा पसंद है या फिर
आप गुड़ कितना पसंद करते हैं खाना, उसी के हिसाब से मीठा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 250 से 300 ग्राम घी है। अब इसमें मैंने 1.25 किलो गुड़ डाल दिया है। गुड़ को देखिए हमें मेल्ट कर लेना है। इसकी पकाकर हमें चाशनी बिल्कुल नहीं बनानी है, नहीं तो हमारी जो रेसिपी है वो हार्ड बन जाएगी। अब इसमें हम 1 टेबलस्पून भर के अजवाइन साफ़ करके डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर बादाम, काजू और मगज डाल देंगे, यानी कि खरबूजे के बीज। आप इसमें किशमिश भी डाल सकते हैं, छुआरे डाल सकते हैं बारीक काट कर, अखरोट वगैरह जो भी आपको पसंद है ड्राई फ्रूट वो डाल सकते हैं। अच्छे से गुड़ के साथ हमें मिक्स कर लेना है। 2 से 3 मिनट तक हमें गुड़ को पकाना है देसी घी में। अच्छे से ये जब मेल्ट हो जाए उसके बाद हम यहाँ पर आटे और अलसी के पाउडर में डाल देंगे, जिसको कि हमने पहले से देसी घी में भून कर रखा हुआ है। तो गुड़ काफ़ी गर्म है तो आपको चम्मच लेना है, चम्मच से अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर 1 किलो अलसी, 1.25 किलो आटा और 1.5 किलो घी, इसके बाद हमने इसमें 1.25 किलो गुड़ डाला है। घी की मात्रा आप थोड़ी ज़्यादा रखें, क्योंकि सर्दियों में यही एक दो महीने होते हैं जब आप कुछ हेल्दी बनाकर खाएं और जो हमारी बॉडी को भी लगता है और हमें सर्दी जुकाम से बचाए रहता है और हमारी इम्यूनिटी भी स्ट्रॉन्ग होती है। अच्छे से हमें गुड़ को मिक्स कर लेना है अलसी के पाउडर और गेहूं के आटे के साथ। अब आप हाथों को अच्छे से साफ़ कर लें। अपनी चॉइस की बड़ी या फिर छोटे इसके लड्डू बना लें, यानी पिन्नियाँ बना लें। आप चाहें तो इसे प्लेट में सेट करके इसको बर्फ़ी के जैसे भी काट कर खा सकते हैं। तो चाहे तो पिन्नियाँ बना लें या फिर आप इसके पीसेस भी कट कर सकते हैं। अगर गाइस आप रोज़ सुबह दूध या चाय के साथ अपने घर में बड़े बूढ़ों को देते हैं, खुद खाते हैं, बच्चों को देते हैं, तो आपको सर्दी जुकाम नहीं होगा, इम्यूनिटी को बढ़ाएगा, कमर दर्द, जोड़ों का दर्द, हाथों पैरों का दर्द दूर होगा और इसको खाने से खून की कमी दूर होगी। इसको सुबह नाश्ते में लेने से काफ़ी टाइम तक हमारा पेट भरा रहता है, भूख बिल्कुल भी नहीं लगती है। 15 से 20 दिनों तक आप बना कर रख सकते हैं। तो गाइस, जैसा कि अभी सर्दी का मौसम है तो सर्दी के मौसम में आप इसे ज़रूर बनाकर खाएं। जनवरी के महीने में आप इसे बनाकर खाएं, बच्चों को नाश्ते में दें। बड़े बूढ़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा ये हेल्दी पिन्नियाँ होती हैं, आप भी घर पर बनाकर ज़रूर रखें। अगर आप ये अलसी की पिन्नियाँ मुझसे ऑर्डर पर मंगवाना चाहते हैं तो मुझे मैसेज कर सकते हैं। इंडिया में या फिर इंडिया के बाहर भी हम ऑर्डर पर बनाकर आपको भेज देंगे। तो गाइज़, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को फॉलो करना ना भूलें।